अरे वाह, ये देखो मैजिकल फ्रिज आ गया। फ्रिज फ्रिज मेरा इस दूध को कुछ बना के दो। ठीक है चिंटू, मैं इस दूध को आइसक्रीम बना देता हूँ। अरे वाह, आइसक्रीम। फ्रिज फ्रिज अब तुम इस मेरा चॉकलेट को भी कुछ बना के दो। ठीक है पिंटू, मैं तुम्हारे इस चॉकलेट को चॉकलेट केक बना देता हूँ। अरे वाह, कितना सुंदर चॉकलेट केक। फ्रिज अब तुम मेरा इस नींबू को भी कुछ बना दो। ठीक है बोल्टू, मैं तुम्हारे इस नींबू को नींबू जूस बना देता हूँ। अरे वाह, नींबू जूस। दोस्तों, इस फ्रिज के लिए वीडियो के